चल कर वहाँ बॉलिंग। आने दे। हाँ खेल। अरे क्या? बैट तो सीधा पकड़ ले। बैट पकड़ना नहीं आता। तू रुक जा, अभी चौका मारूंगी मैं। ये ले। आउट। भाई आउट हो गए तो मैं क्या आउट। ट्रायल बॉल पे कोई आउट नहीं होता, चीटिंग मत करो। दोबारा खेलूंगी, रुक जा। ओ भाई ये क्या बात होती है, ट्राई बॉल पहली बॉल थी ये। ओ हेलो, हम कोई प्रोफेशनल क्रिकेट नहीं खेल रहे, वीडियो हम लास्ट पहाड़ों में क्रिकेट खेल रहे हैं और पहली बॉल ट्रायल बॉल ही मानी जाती है। ले करा एक और। हाँ करा रहा हूँ, चल पहली बॉल खेल। ये ले। आउट आउट है, आउट है, आउट है। ला बॉल नहीं, दिखा, नहीं, अब आउट इधर हो गई दिखा। तू। ये कोई रूल नहीं होता भाई, देखिए, ये स्टंप का कोई आउट नहीं होता। वन टिप बोल्ड और कैच होता है। ऐसे बॉल करा। पता नहीं, मुझे तो रूल ही नहीं समझ आते, अपने आप से रूल बना रखे हैं। चल करा। हाँ फिर करा से रहा बॉल हूँ। खराब। ले अगली बॉल। आउट। आउट है। ऊपर में लग अब गई तो एलपीडब्ल्यू आउट हो गई।